अस्सलामुअलैकुम। हेलो माय यूट्यूब फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप सो आप अपने घरों में खुश होंगे, आबाद होंगे। कैसे आप लॉन्ग टाइम के लिए धनिया को सेव कर सकते हैं और जिससे आपका धनिया फ्रेश भी रहे, ताज़ा भी रहे। और क्योंकि गर्मियाँ आने वाली हैं तो धनिया तो नहीं मिलेगा, इसलिए हम धनिया को स्टोर करेंगे और इसका तरीका आपसे शेयर करेंगे। एक खाली बाउल लेंगे, इसमें कुछ धनिया डालेंगे और इसके बाद खुले पानी से इसको अच्छे से वॉश करेंगे। हाथों की मदद से इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे ताकि इस पर पड़ी हुई जो भी डस्ट होगी या गंदगी वो अच्छे से निकल जाए। हमने धनिया को अच्छे से धोना है। अच्छे से धोने के बाद हम इसको छन्नी में छान लेंगे। और जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो, हर रेसिपी, हर टिप आपको मिलते रहे। और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड से, अपने फैमिली मेम्बर से शेयर ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही सिंपल सी और सादा सी टिप है, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। जब हमारा धनिया अच्छे से धुल जाएगा तो 2 घंटे के लिए हम इसको छोड़ देंगे। धनिया सूख चुका है। आप कोई भी इस तरह का कंटेनर या बॉक्स ले लें तो इसमें हम धनिया को फ्रीज़ करेंगे। अब इसमें धनिया डालेंगे। आपने धनिया को एक बात याद रखनी है, आपने धनिया को खुश्क ज़रूर करना है। आपका धनिया गीला नहीं होना चाहिए। अब आपने छन्नी में 1 से 2 घंटे तक इसको रखना है ताकि इसका पानी अच्छे से सूख जाए। जब पानी अच्छे से सूख जाएगा तो फिर आपने धनिया को फ्रीज़ करना है और आपका धनिया इंशाल्लाह फ्रेश रहेगा। और जब भी आपको ज़रूरत होगी आप इसको फ्रिज से निकाल कर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह आप कंटेनर में भरते जाएं और इसका ऊपर से ढक्कन देते जाएं। अगर आपके पास ये कंटेनर या बॉक्स ना हो तो कोई बात नहीं परेशान होने की। आप शॉपर में भी डालकर इसको फ्रीज़ कर सकते हैं। शॉपर को ऊपर से ज़ोर से घेरा लगा लें ताकि उसके अंदर पानी ना जाए। आपका धनिया इसी तरह फ्रेश रहेगा। दोनों बॉक्स माशाल्लाह से हमने भर लिए हैं। अब हम इसको फ्रीज़र में रखेंगे और मिलते हैं 24 घंटों बाद। चौबीस घंटे हो चुके हैं और हमारा धनिया भी अच्छे से फ्रीज़ हो चुका है। अब मैं आपके सामने ये बॉक्सेस खोलूँगी और आपको दिखाऊँगी कि हमारा धनिया माशाल्लाह से कितना फ्रेश है। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब हम बॉक्सेस खोलेंगे। देखें माशाल्लाह से हमारा धनिया उसी तरह फ्रेश है, ताज़ा है। आप देख सकते हैं, मैंने इसी वजह से बॉक्सेस को पहले नहीं खोला, आपके सामने खोल रही हूँ। दूसरा बॉक्स भी मैं आपके सामने ही खोलूँगी। देखिए माशाल्लाह से हमारा धनिया उसी तरह फ्रेश है जिस तरह मैंने इसको पैक किया था। इस टिप पर फॉलो ज़रूर कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको इससे बहुत फ़ायदा होगा। अपने फ्रेंड्स से, अपने फैमिली मेम्बर से ज़रूर शेयर कीजिएगा कि किस तरह आप अपने धनिया को ताज़ा रख सकते हैं।
ये देखिए मैंने मटर को भी फ्रीज़ करके रख लिया हुआ है। जो लोग इकट्ठी चीज़ें लेकर आते हैं वो मटर को निकाल कर किसी भी शॉपर में किसी भी कंटेनर में डालकर उसको फ्रीज़र में रखते हैं। आपकी मटर उसी तरह फ्रेश रहेगी। आप किसी भी सब्ज़ी को इस तरह फ्रीज़ कर सकते हैं। मैं ये आपको इस वजह से दिखा रही हूँ कि जो लोग कहते हैं फ्रीज़ करने से सब्ज़ियाँ ख़राब हो जाती हैं, तो ये ख़राब नहीं होती। बंद गोभी देखें, आधी मैंने यूज़ कर लिया, आधी मैंने फ्रीज़ कर ली है। इस तरह चीज़ें भी ख़राब नहीं होती, क्योंकि कुछ लोगों के घर में इकट्ठा ही सामान आता है, तो ऐसे चीज़ें ख़राब हो जाती हैं। तो आप भी इस टिप को फॉलो ज़रूर कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।